हेलो दोस्तों, अमरीश एकेडमी पर मैं अतुल तिवारी आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि कैलेंडर के पहले भाग में हमने कुछ बेसिक्स पढ़े थे और आपको दिन निकालना बताया था। आज मैं आपको एक नया कॉन्सेप्ट दूंगा, सवालों के एक नए तरीके दूंगा जो हर परीक्षा में पूछे जा रहे हैं और लगभग पूछे जाते हैं। बहुत ही ईजी तरह के सवाल। पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ विषम दिन का। सब कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि लिखा है विषम दिन क्या है। इसके आधार पर भी हम बहुत सारे सवाल लगा सकते हैं और इस पर मैं आपको 2-3 टॉपिक खत्म भी कर लूंगा। ठीक है। जब किसी संख्या को मान लो कि 24 है, 7 से भाग करो, 25 को 7 से भाग करो और 28 को 7 से भाग करो। इसमें जो रिमाइंडर आएगा वो 3 आएगा, इसमें 4 आएगा और इसमें 0। आपको पता है कि अगर आज दिन है संडे, तो अगला संडे कितने दिन बाद आता है? 7 दिन बाद। यानी कि ये एक चक्र है, ये एक साइकिल है जिसमें संडे है, सैटरडे है और ऐसे मंडे करके 7 दिन है। 4, 5, 6। किसी भी दिन अगर कोई दिन दोबारा आना चाहता है, दोबारा जब आता है तो उसके बीच में 7 दिन का गैप होता है, 7 दिन के बाद आता है। इसीलिए हम 7 से डिवाइड करते हैं। किससे डिवाइड करते हैं? 7 से। अगर मान लो कि 12 जुलाई को हम मान लेते हैं कि अगर 12 जुलाई को था शनिवार और हमसे पूछ लेता है कि उसी साल में 12 अगस्त को कौन सा दिन होगा, या फिर ये नहीं पूछता, आपसे पूछ लेता है कि 28 जुलाई को कौन सा दिन होगा। 12 से 28 के बीच में कितने? 16 दिनों का गैप है। 16 दिन को 7 से डिवाइड करना, आपका रिमाइंडर आएगा 2। आपको कुछ नहीं करना है, शनिवार में 2 जोड़ देना है और आपका दिन आ जाएगा सोमवार। ये है रिमाइंडर, यानी कि विषम दिन जो हम कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं उसका ये लगाने का तरीका है, यानी कि रिमाइंडर। और विषम दिन के क्या यूज है, कैसे सवालों को लगाएंगे? पहले तो हम पढ़ लेते हैं महीनों में विषम दिन क्या होंगे, साल में विषम दिन क्या होंगे, विषम दिन को कैसे यूज करेंगे। अगर मैं बात करूं जनवरी की, जनवरी में दिन होते हैं 31 और 31 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो विषम दिन आएगा 3। इस तरह फरवरी में अगर 28 दिन होंगे या 29 दिन होंगे, जब 28 को 7 से डिवाइड करेंगे तब आएगा 0 और जब 29 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आपका जो शेषफल आएगा वो आएगा 1। ठीक है। अगर मार्च को देखते हैं तो मार्च में होते हैं 30 दिन। 30 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो आएंगे 2, यानी कि 2 विषम दिन होंगे। ये विषम दिनों की हम बात कर रहे हैं। इसी तरह अप्रैल, मार्च में 31 दिन होते हैं, सॉरी, यहाँ पे विषम दिन 3 और अप्रैल में विषम दिन होंगे आपके 30 डिवाइड बाई 7। 7 से इसलिए भाग कर रहे हैं क्योंकि 7 दिनों के बाद प्रत्येक दिन अपने आप को रिपीट करता है। तो यहाँ पे जो विषम दिन होगा 2, यानी कि हमें क्या देख रहे हैं, जिन महीनों में 31 दिन होते हैं उनके विषम दिन होते हैं 3, जिनमें होते हैं 30 दिन उसके होते हैं 2 और जिनमें होते हैं 29 दिन उनमें विषम दिन होते हैं 1 और जिनमें होते हैं 28 दिन उनमें विषम दिन होते हैं 0। ठीक है। ये छोटा सा कॉन्सेप्ट है। आपको अब क्या समझने की जरूरत है कि वो महीना जिसमें होंगे 30 दिन उसमें विषम दिन होंगे 3, वो महीना जिसमें 31 दिन वाले में 3, 30 दिन वाले में 2, 29 दिन में 1, 28 दिन में 1। यानी कि अगर एक सवाल में इस पे लिख दूं कि 16 फरवरी को, और ये एक सामान्य वर्ष की बात कर रहा हूं, अगर मैं सामान्य वर्ष की बात कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है फरवरी कितने की होगी? 28 की होगी। अगर किसी सामान्य वर्ष में 16 फरवरी को सोमवार था, कौन सा दिन था? सोमवार। तो मैं बात करूं उसी साल की, अगले साल की नहीं, किसी अन्य साल की नहीं, बात करूं उसी साल की 17 नवंबर को, उसी साल की 17 नवंबर को कौन सा दिन होगा? तो आप इसको विषम दिनों से कैसे लगाएंगे, विषम दिनों के कॉन्सेप्ट से। आपको पता है कि फरवरी में दिन होते हैं 28, 16 दिन तो बीत चुके हैं, दिन कितने बचे? 12। 12 को जब 7 से डिवाइड किया तो आपका जो रिमाइंडर आया कितना आया? 5। फरवरी के बाद महीना मार्च, मार्च में कितने दिन होते हैं? 31 और 31 में जब विषम दिनों की बात करेंगे तो आएगा 3। अप्रैल में 30 दिन, 2 विषम दिन।
मई में 31 दिन 3 विषम दिन, और अब जून में 30 दिन 2 विषम दिन, जुलाई में 31 3 विषम दिन, अगस्त में 31 3 विषम दिन, सितंबर में 2, अक्टूबर में 3। और अब नवंबर की बात करते हैं तो नवंबर में कितने दिनों तक हमें जाना है? 17 दिनों तक। 17 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3 रिमाइंडर। ठीक है, इस 3 रिमाइंडर को जोड़ दीजिए। अब देखिए 7 से हमें, चूंकि लास्ट में 7 से डिवाइड करना है, जो भी आएगा हमारा यहाँ पे, तो जो जहां जहां 7 हो जाए उसको काट दीजिए। देखिए 5 2 7 कट गया, 3 2 5 2 7 कट गया, अब बच रहा 3 3 6 3 9 3 12 3 15, यानी कि फाइनली आपका 15/7, और हम इसको डिवाइड करेंगे तो 1। विषम दिन कितने बचते हैं, यानी कि रिमाइंडर कितना बचता है? 1 दिन। इस सोमवार में 1 दिन आपको जोड़ देना है और आपका आंसर आ जाएगा मंगलवार। ये विषम दिनों की उपयोगिता। कैसे इसको लगाएंगे? हम उस महीने में बचे हुए दिनों को देखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट मंथ में कितने, वो 31 का है, 30 का है, 29 का है, 28 का है, ये बात करते चले जाएंगे। तो ये उपयोगिता थी विषम दिनों की। अब मैं बात कर लेता हूं एक वर्ष में कितने विषम दिन होंगे। इससे एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा लूंगा। अगर कोई सामान्य वर्ष है तो उसमें दिनों की संख्या होती है 365। 365 को जब 7 से डिवाइड करेंगे, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बाकी आता एक है, 5 35 1 15 2 14 और 1, आपका कितना रिमाइंडर बच रहा है? 1। तो यानी कि जो सामान्य वर्ष होगा उसमें विषम दिनों की संख्या क्या होगी? 1, यानी कि रिमाइंडर 1 बच रहा है। विषम दिन क्या है? वही रिमाइंडर, शेषफल ही विषम दिन है। जितना शेषफल होगा उतना विषम दिन होगा। ठीक है, दोनों में कोई अंतर है नहीं, बस विषम दिन का कॉन्सेप्ट है जिसको हमें पढ़ाना होता है। अगर वो कोई लीप वर्ष है उसमें दिनों की संख्या होगी 366। अगर यहाँ पे 1 आया है तो यहाँ जाहिर सी बात होगी 1 ज्यादा है तो क्या आएगा? 2। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूँ जो मैंने शुरुआत में आपको लिखवाया था प्रश्नों के प्रकार में। प्रथम दिन और अंतिम दिन, किसी वर्ष का प्रथम दिन और अंतिम दिन क्या होगा? इससे सवाल एकदम सीधे पूछे जाते हैं और आपको रटना नहीं है, रट लेना है थोड़ा सा बस। ठीक है, सॉरी। अगर वो कोई सामान्य वर्ष है तो उसका प्रथम दिन और अंतिम दिन एक समान होगा। क्यों समान होगा मैं आपको दिखा रहा हूं। अगर मैं बात करूं किसी सामान्य वर्ष की, ठीक है, अब मैं इसको मिटा दे रहा हूं। अगर मैं बात करूं किसी सामान्य वर्ष की तो उसमें दिन होते हैं 365। अगर मैं कह दूं कि 1 जनवरी को, कोई भी सामान्य वर्ष है 365 दिन वाला साल है, ठीक है, 1 जनवरी को दिन था बुधवार, और आपसे सवाल पूछ ले कि 31 दिसंबर को कौन सा दिन होगा, आपका जवाब क्या होगा? क्योंकि ये सामान्य वर्ष है तो प्रथम दिन और अंतिम दिन बराबर होगा। कैसे बराबर होगा? 365 दिन तो हो गए, एक दिन हमने निकाल लिया क्योंकि 1 जनवरी हमने दे दिया है पहले से। अब दिनों की संख्या बचती है 364। 364 को जब 7 से डिवाइड करेंगे तो आपका जो रिमाइंडर आएगा वो 0 आएगा। यानी कि अब विषम दिन कितने हो गए? 0। यानी कि रिमाइंडर कितने हो गए? 0। यानी कि अब आप बुधवार में क्या जोड़ेंगे? 0। तो आपका आंसर क्या आएगा? बुधवार ही आएगा। इस तरह एक कॉन्सेप्ट बना है, यानी कि किसी सामान्य वर्ष का पहला दिन और अंतिम दिन बराबर होता है। सामान्य वर्ष का मतलब ये नहीं है, एक और चीज मैं आपको बता दूं कि सामान्य वर्ष का मतलब ये नहीं है कि 1 जनवरी और 31 दिसंबर ही होगा। अगर आपसे सवाल पूछ ले कि कोई जनरल ईयर है यानी कि सामान्य वर्ष है, और आपसे अगर सामान्य वर्ष की बात करता है तो दिन कितने होंगे? 365। कह देता है कि 12 अगस्त को अगर सामान्य वर्ष से मान लेता हूँ 2013 मान लीजिए, 12 अगस्त 2013 को रविवार था, और आपसे पूछता है कि 11 अगस्त
11 अगस्त 2013 को 14 को कौन सा दिन होगा? एक साल का मतलब क्या है? एक साल का मतलब है 365 दिन होने चाहिए अगर वो सामान्य वर्ष है, और अगर वो लीप वर्ष है तो 366 दिन होने चाहिए। यानी कि जब हम 1 जनवरी से शुरू करते थे तो दोबारा 1 जनवरी आती थी, तो उसके पहले 365 दिन कब हो जाते थे? 31 दिसंबर को। यानी कि 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक 365 दिन। अगर हम 1 जनवरी को काउंट करेंगे तो 366वां दिन हो जाता था। तो इसका मतलब है कि सामान्य वर्ष अपने को उस तारीख के एक दिन पहले कंप्लीट करता है। सामान्य वर्ष है कोई भी वर्ष अपने को उस तारीख के एक दिन पहले कंप्लीट करता है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे देखिए 12 अगस्त को, तो अगर मैं 12 अगस्त से 365 दिनों की बात करूं यानी कि एक साल की बात करूं, तो अपने आप को कब पूरा करेगा? 11 अगस्त को। क्योंकि जब 12 अगस्त 2014 की बात होगी, 2014 की, तो वो 366वां दिन होगा। यानी कि 365 दिन के लिए हमें चलना होगा 11 अगस्त 2014 पे। क्योंकि ये सामान्य वर्ष है तो सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन एक समान होगा। वो कैसे होगा मैंने आपको बता दिया। अगर आपसे पूछ लेता कि 12 अगस्त 2014 को कौन सा दिन होगा, अब आपको ये जवाब देना है तो आप कैसे देते? देखो इसमें कुछ नहीं, आपको पता, ये बात जब आपको पता है कि प्रथम दिन अंतिम दिन बराबर होगा, यानी कि 11 अगस्त को रविवार होगा, तो जाहिर सी बात है कि 12 अगस्त को सोमवार होगा। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट। अगर आपसे पूछ लेता 13 अगस्त को, कुछ 11 अगस्त को आपको पता है कि रविवार है, तो 2 दिन आगे है, 2 दिन आपको और जोड़ देने, सोमवार और मंगलवार। अगर आपसे पूछ लेता 10 अगस्त को, याद रखिएगा, एक बार मैं कॉन्सेप्ट दे दे रहा हूँ आपको। अगर आपसे पूछ लेता 10 अगस्त को, तो आपको पता है कि 11 अगस्त को तो हमने रविवार हमारा आएगा। क्यों? क्योंकि सामान्य वर्ष का प्रथम दिन और अंतिम दिन बराबर होता है। तो जब 11 को रविवार है तो जाहिर सी बात होगी कि 10 अगस्त को शनिवार रहा होगा, तभी 11 को रविवार आएगा। यानी कि सामान्य वर्ष का मतलब ये नहीं है कि 1 जनवरी और 31 दिसंबर ही हो, 365 दिन हो, बस ये एक सामान्य वर्ष है। यानी कि कोई भी सामान्य वर्ष अपने आप को एक दिन पहले पूरा करेगा।